बहुत बुरी तरह चीखते हैं यार दिल्ली में अंकल लोग। पर मैं ना किसी को जज नहीं करता, सबका चीखने का एक तरीका होता है। पर दिल्ली के अंकल है ना, ये गेम्स खेलते हैं हमारे साथ। जैसे एक बार मैं मेट्रो में जा रहा था, मैं बैठा हूँ, मैं साइड पे अंकल बैठे हैं, ट्रेन चल रही है, सडनली अंकल क्या बुढ़े आ रही नहीं आ रही है क्या कर दे यार तू। मैं 3 स्टेशन से वेट कर रहा हूँ, मैंने अपना गाना पॉज करके रखा हुआ है यार। मेरा एक आफरीन हो गया, दूसरा आफरीन ही नहीं हो रहा है। नहीं बेटे आप ओवर रिएक्ट करें। बुड्ढे में रेडी नहीं था। कुछ रूल्स थे हमारे बीच में, अंडरस्टैंडिंग थी कुछ यार।